ये बंदर सीताफल के पेड़ पर रहता था और मजे से सीताफल खाता था। एक लकड़बग्घा उसका दोस्त बन जाता है। बंदर लकड़बग्घा को रोज मीठे सेब खिलाता था। एक दिन लकड़बग्घा की पत्नी बंदर का हृदय खाने की जिद करने लगती है। लकड़बग्घा बंदर के पास आता है और उसे खाना खिलाने के बहाने घर ले जाता है और रास्ते में बताता है कि उसकी पत्नी तुम्हारा हृदय खाना चाहती है। बंदर घबरा जाता है। चालाक बंदर कहता है कि मैं अपना हृदय तो पेड़ पर ही छोड़ आया हूँ, चलो वापस चलते हैं। लकड़बग्घा बंदर को वापस ले आता है। बंदर तुरंत पेड़ पर चढ़ जाता है और उसकी जान बच जाती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।